गाड़ी की बुकिंग की बात चल रही है, कौन सी गाड़ी फाइनल करी फिर? करेक्ट करी वही आप कह रहे थे, हाईराइडर तो दोनों ही बुक करा दिए हमने तो। सही में हाँ भाई। यूट्यूब से क्या यूट्यूबर्स पैसा कमा पा रहे हैं? आस्क देम। ओ जी टोयोटा हाईराइडर और हुंडई की क्रेटा लेनी तो एक है ना। अच्छा दोनों बुक करके फिर क्या करोगे तुम? कौन सी पहली आ गई? बुक करोगे तो पैसे तो दो, जब तक ऐड लग रहा हूँ मैं बुक करनी तो पैसे दो, पैसे ही ला दे रहे यार, पैसे नहीं दे पा रहे बुक करने के। नु कह भाई बुकिंग वो तोड़वा दो, वेटिंग तोड़वा दी फिर नु कह पैसा दो, नु कह यार रुक जाओ अभी आई क्यों कह रहा है पैसा भर दो, नु डिसाइड करेंगे। और भाई गाड़ी लोंडा बहुत दूर से लेके आ रहा, बहुत दूर, या तो बुकिंग ही ना मिल रही गाड़ी लेके आ रहा फॉरेन से, कोरिया से आ रही है डायरेक्ट गाड़ी। भाई अब सीन अपना ये है मेन, अपनी गाड़ी आ जाएगी जनवरी तक आ जानी चाहिए। चलो जनवरी में बहुत गाड़ी आने वाली है भाई। जनवरी में हमारे यहाँ पे गाड़ी भर जाएंगी, वैसे बहुत कंप्लेंट करे सोसाइटी वाले, इतनी गाड़ियाँ क्यों रखती हो यहाँ पे? मगर है हम पे भाई। अरे ले पहले भी सकते हैं पर वो ओल्ड मॉडल हो जाएगी ना, एक साल फायदा क्या। यस तो वो तो तब भी ओल्ड